too much power. ओए मेरी मारो मारो पिछाड़ो. इट्स ओके इट्स ओके. होता है होता है स्पोर्ट्स बाइक है. व्हाट इज गुड यू लवली फॉक्स यूट्यूब. गुड मॉर्निंग. टुडे इज 12th ऑफ नवंबर 2022. द टाइम राइट नाउ इज यम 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 6:28. सब गियर वियर पहन लिया है. Leaving for Daman. I took delivery of my 2018 RC390 yesterday. मुझे delivery लेके 10 घंटे भी नहीं हुए और मैं already एक काफी long ride पे निकल रहा हूँ. This is how you're supposed to ride your motorcycles. You're not supposed to just keep them parked after buying it. बाहर लेके जाके चलाओ. उसका तेरा दिल विल खोलो. Everything set. यार gear में आधी चीजें दिखती नहीं हैं, आधी चीजें समझ में नहीं आती है. Bike already cold start हो चुकी है. You know, as I had said in my previous video that my point of reference is really a CT100. उसके बाद तो यार इस पे बैठ के लग रहा है सीधा रॉकेट पे बैठ गया हूँ मैं. Just within like 5% throttle, this is so much quicker than my CT100. The reason why I'm choosing to do a long ride, like as soon as I bought the bike, is so that I can understand the bike better. You need to spend time on the bike with the bike in order to get a good grasp of it. And well, that's what I've headed out to do, you know. Abhi tire mein hawa bahut zyada hai. There's a petrol pump in Goregaon. We'll just go there or check karenge hawa. Yaar ye jo KTM pe jo stock grips usme grip hi nahi hai sala. Mera my glove is slipping and sliding all over the place. Kuch karna padega iska. I don't feel very confident holding the handlebar. 32 piche 29 aage. Ha lag gayi to hawa zyada hai. 44 पे था क्या? वही सोचो बाइक उछल क्यों रही है इतना. अब थोड़ी बाइक सही चल रही है हवा कम करने के बाद. अब जाके थोड़ा कॉन्फिडेंस आ रहा है. और ये एक ऐसा पूल है जहाँ पे गाड़ी को काफी खींच सकते हैं. ओए माँ ये तो खींचना रुबंद ही नहीं करती है यार. ओह गॉड दिस इज टू मच पावर. पता नहीं सुपर बाइकर्स कैसे राइड कर लेते हैं इंडियन रोड्स पे, बट दिस हैज ऑलरेडी वे टू मच पावर टू बी इररिस्पॉन्सिबल ऑन इंडियन रोड्स. It just pulls, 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 pulls and doesn't stop pulling for 3 days. Jesus. I can see why people really love the Adventure 390. You know, it's all this power in a very comfortable package. I can also understand why people like the Duke. You know, it's all this power in a nice city compact package. I can obviously understand why people like the RC, because it's all this power in a super sport format. Alright, so the RC390 is famous for a lot of things, a lot of good things, but one of the negative things that it's famous for is its horrible tank capacity. Sir, 9 liter ka fuel tank hai iska. Kal raat ko hi maine full karwaya tha. Abhi wapas full karwane ki zarurat padegi. Do kaate hi bache hai abhi. To koi badi baat nahi hai. As long as I'm just watchful of my fuel meter, I can travel. Aur ye sab fuel injected bike mein fuel low rakhna is not recommended. फ्यूल इंजेक्टेड या कोई भी बाइक में अगर गाड़ी में फ्यूल लो रखने नहीं चाहिए. कपल ऑफ रीजंस फॉर दैट. अनदर थिंग दैट द आरसी इज फेमस फॉर इज इट्स राइडिंग पोस्चर. इट्स डेडिकेटेड राइडिंग पोस्चर. दिस बाइक इट हैंडल्स लाइक अ ड्रीम. इट चेंजेस डायरेक्शन लाइक इट्स अ फकिंग फ्लोटिंग क्लाउड. एब्सोल्युटली अमेजिंग. जस्ट व्हूप कंप्लीटली एफर्टलेस डायरेक्शन चेंज which is really amazing. But then with that comes the ache that's in my wrists right now. Lag raha hai shoulder mein bhi shuru ho jayega thode time mein. Theek hai, I think this is all about a little bit about getting used to it. So the reason why I'm heading to Daman is that I have actually lived there for so I've actually lived there for 2 years. I learned how to ride a bike in Daman. मेरे cousin की bike borrow की थी, a TVS Victor 125 GLX baby. It was a 12-year-old Victor at that time. अभी तो पता नहीं कितने साल की होगी रहेगी वो. I have some of the best memories of my life from that phase in my life where you know I was riding the TVS Victor in and around Daman, and it was just so much fun.
जो लोग मुंबई से रहेंगे वो लोग को पता रहेगा कि ये हाईवे को कहते हैं चारोटी जीपी हाईवे। बीच में एक जगह आता है चारोटी करके, जहाँ तक यूजुअली संडे को बहुत सारे बाइकर्स जाते हैं, खाना खाते हैं वगैरह वगैरह, और फिर वापस आ जाते हैं। ओह माय गॉड, सो गुड इन कॉर्नर्स, सो कॉन्फिडेंट। द रीजन आई एब्सोल्युटली लव नेशनल हाईवे 8 इज दैट इट्स जस्ट ओपन स्वीपिंग रोड्स लाइक दिस। व्हाट अ हूट। This bike handles so good, man. This, oh man, so good. वो कहते हैं ना, this is what dreams are made of. And I was just a teenage boy, and I used to watch all these motor vloggers on YouTube, traveling, making content, riding their super bikes and all that. Always used to think, यार मेरी bike ऐसी कब आएगी, मैं ऐसे कब चलाऊंगा? There's this YouTuber Rough Rider, and he has a couple of videos of him bringing, you know, his super bike, his friend's super bike to this highway, doing the Charoti GP, doing insane speed. Rough Rider is one of the OGs in the motor vlogging space. I definitely would recommend him to anyone that is into pure raw motorcycling content. I used to look at his videos and just think, man, when will I do this? When? And then here I am. So the little kid inside of me that had seen that dream is really happy. मैं एक ऐसा बंदा हूँ जिसने थोड़े बहुत सपने देखे थे और फिर उसमें से थोड़े बहुत सपने सच हो गए, ज़रा सोचो मैं कितना खुश रहूँगा। बस अभी कुछ ही मिनटों में हम गुजरात एंटर कर लेंगे और फिर गुजरात के बाद हम एक लेफ्ट मारेंगे, फिर दमन एंटर होएगा। ओह भगवान, कभी किसी को RC 390 पे सैडलिंग करते हुए देखा है? देखो मेरा शैडो, देखो सब कुछ ठीक है, सिर्फ इसकी सीट इतनी हार्ड है ना कि गांड सुन पड़ गई है। होता है ना प्लास्टिक चेयर में 2-3 घंटे के लिए बैठे फिर गांड सुन पड़ जाती है, ये वैसी वाली फीलिंग है। कोई पीछे से मेरी पैंट खींच रहे है, होल से क्रैक से निकालो कुछ। अरे पीके इधर आना, जरा बाहर खींचना, साला ग्लव्स में कुछ खींचने को भी नहीं होएगा। आउच, अभी हाथ सब दुखना शुरू हो गया भाई। इधर जगह मिली, इधर थोड़ा सा रुक जाएंगे 2 मिनट के लिए। हालत टाइट कर दी मेरी जान तूने, आतंक तूने मेरे शरीर में आज आतंक मचा दिया है। ओए मेरी, मारो मारो पिछवाड़ो। ओए माँ, क्या मेरे शैडो देख सकता हूँ? मैं बस मेरे बट को ऐसे से बस प्यार से करेस कर रहा हूँ कि भाई इट्स ओके, होता है स्पोर्ट्स बाइक के। ये पता नहीं वाइब्रेशन से हो रहा है या फिर क्यों हो रहा है, लेकिन इसकी सीट बाहर निकल गई है, फिर पैनल हिल गया है कि क्या हुआ है। अभी इंटरनल रोड शुरू हो जाएंगे। अभी इस ये रोड पे तो थोड़े बहुत ट्विस्टीज है, इट्स जस्ट अ वेरी स्मूथ फ्लोइंग ब्यूटीफुल रोड। मैं दमन में कज़िन को मिलने की ट्राई कर रहा हूँ जिसकी विक्टर थी, सो आई विल जस्ट स्टॉप समवेयर एंड गिव हिम अ कॉल। ओह मेरे, वापस से वो यूफोरिया सा हो रहा है यार पिछवाड़े को। ओह व्हाट अ ब्यूटीफुल रोड एंड व्हाट अ ब्यूटीफुल बाइक। यकीन कर ले आ रही है, यकीन कर ले ये तेरी है। आओ करे आओ आओ आओ, ठीक छे। ओके ओके हाँ, अब मैंने ग्लव्स निकाल दिया यार, अब मुझे सिर्फ बाइक को फील करना है यार, क्योंकि ग्लव्स में ना मेरे को एक्यूरेट थ्रॉटल क्लच ब्रेक इनपुट नहीं देने हो रहा है। सो मच बेटर विदाउट द ग्लव्स। आये खराब रोड है, एक्सपल्स रहती ना मैं ब्रेक नहीं मारता, माँ की किरकिरी, सीट से उठ के सीधा फुल एक्सी देता मैं। वो कहते हैं ना, पोर्टल तो ओनली फील बैड इफ यू आर गोइंग स्लो, वेरी ट्रू। काफ़ी बार मेरे साथ ऐसा एक्सपल्स भी हुआ है टूरिंग करते करते कि मैं हाईवे पे हूँ, 110-120 की स्पीड है और बड़ा सा खड्डा ऐसा अचानक से सामने आ जाता है और फिर मैं कुछ कर नहीं सकता उसके बारे में। वो स्पीड पे अगर एकदम ऐसे सामने आ गया तो बस ऐसा प्रार्थना करना शुरू कर देता। मैं वैसे रिलीजियस हूँ नहीं, लेकिन वैसे मोमेंट्स में फिर मैं थोड़ा रिलीजियस हो जाता हूँ। लेकिन फिर क्या होता है ना कि इतनी स्पीड रहती है कि बाइक खड्डे के अंदर जाती नहीं है, सीधा ऊपर से निकल जाती है। ये सामने जो बिल्डिंग दिख रही है, ओ वाइट वाली,
उसके फोर्थ फ्लोर पे मैं रहता था. आई कैन सी माई हाउस फ्रॉम हियर. मेमोरीज ब्रिंग बैक, मेमोरीज ब्रिंग बैक. यही था अपना इलाका. आई एम जस्ट विजिटिंग माई कजिन नाउ. आई गो टू हिज प्लेस. आपको नील से मिलवाता हूँ मैं. ही इज रिस्पॉन्सिबल मैन फॉर गेटिंग मी अ बाइक व्हेन आई डिडंट हैव अ बाइक. हियर इट इज, टीवीएस विक्टर. मैंने बाइक चलाना यही बाइक पे सीखा था. दिस इज द वेरी बाइक. और अब देखो जरा ये नजारा देखो यार. धूप बहुत ज्यादा है इसलिए थोड़ा ऐसे करके बात करना पड़ रहा है. अभी मैं आया हूँ मेरे कजिन के टेरेस पे. मैं जब रहता था मेरा टेरेस ये था, तो ये ही व्यू मैं ऑलमोस्ट हर रोज देखता था यार. नॉस्टैल्जिया, क्या खूबसूरत चीज है. नील ऊपर आ रहा है. व्लॉग को हाई बोलते हैं, कैमरा को हाई बोलते हैं. वो टीवीएस विक्टर इसी महान व्यक्ति की थी. थैंक्स टू हिम मुझे मतलब बाइक चलाना सीखना मिला. तो अभी नील राइड करने वाला है मेरी KTM और मैं मेरे रूट्स तक जा रहा हूँ. टीवीएस विक्टर चालू से इग्निशन न्यूट्रल में से. अरे उधर से किधर से गया वो. अरे अरे इधर तो कम जगह है. बाबा रे बाबा, किधर इसका गियर. ओ टीवीएस विक्टर. इन ही रास्तों पे मैं घूमता था यही बाइक पे कुछ 4-5 साल पहले. अभी हम लोग लेने जा रहे हैं पापड़. फिर देखते हैं. यहाँ पर एक होटल है सीरॉक. मैं यहाँ पे मेरे फैमिली के साथ आया करता था, तो मैं वहाँ पे जाके थोड़ा बैठूंगा. व्हाटएवर मशीन आई गेट ना. अच्छा अच्छा, नॉट दिस गाइस, नॉट हिज फॉल्ट. क्योंकि मैंने बहुत फास्ट लेन चेंज किया, उसकी गलती नहीं थी.